Hi friends, this is KD Shivam, once again continuing with Maxims of Equity. I hope you might have watched my previous Maxims already, or agar aapko aise dekhna hai koi aur Maxim of Equity, so you can just click the playlist given in my description box. Aur agar aapko koi query ya koi notes chahiye jo maine ye PowerPoint presentation banaya hai, you can even just make a request in the comment box. Okay, so I can provide you. Okay, so let's continue with today's maxim. Aaj ka maxim hai, equity imputes an intention to fulfill an obligation. Equity aisa manta hai ki har ek insaan, chahe wo bhai ho, chahe wo daughter ya son ho, chahe wo husband ho ya parents ho, right? They have to perform their duty. They cannot run away from their duty, right? This is what this equity says. So equity imputes an intention to fulfill an obligation. Now, meaning, equity considered and estimated acts of parties. Thus, where a person is under an obligation to do a certain act, and it does some other act which is capable of being regarded as an act in fulfillment of his obligation. See, unko koi kaam diya tha ki aapko aisa karna hai, wo ye kaam ki wajah uske level ke ya uske jaisa hi dusra koi kaam kar dete hain, to court of equity ye manega ki ye jo dusra kaam hai wo yahi kaam hai, it is equivalent to this act, right? This is what this equity does. In other words, a person is presumed to do what is bound to do. Okay, now explanation. Under this maxim, where a person owing to certain obligation does an act which may or may not have been intended as a fulfillment of such obligation, right, unka intention acha bhi ho sakta hai ya bura bhi ho sakta hai, lekin jab court of equity mein aata hai, it will take it as straightforward ki ye obligation ke equivalent hai. So this is what equity will presume, that it was so intended. The application of this doctrine is almost entirely confined to the case of resulting trust. Take example le lete hain. A gives to B an amount of rupees 12 lakhs to deposit in the bank for the benefit of C. Dhyan se suniyega. A ne B ko 12 lakh rupees diye aur kaha ki aap jaake C ke naam se deposit kar do, so that us C ko benefit ho ya usko kaam aaye future mein. Lekin B kuch aur sochta hai. B bolta hai bank mein jaake jama karne se acha agar main ise kuch acha land purchase karu to C ko zyada fayda hoga. Dekhiye, uska intention galat nahi tha, koi selfishness nahi tha, right? So he did some other act equivalent to what he was told to do, right? So then such deed will be considered as consistent only by the equity with respect to the duty accepted by him, and the allegation of the intention of performing his duty will be done, right? Equity will consider this as an obligation done, what he was asked to do for, right? Case Lakshmer versus Lady Lakshmer. In this case, a lord bound himself to purchase land for an agreed sum that would then pass through death to his wife, right? Ye ek fix hua tha ke mujhe ek land purchase karna, and that after death that will pass on to his wife's name. Lekin usne aisa kiya nahi. He failed to uphold his requirement during the lifetime of their marriage by purchasing other lands that now fell within the residue of his estate and required a successor in title other than his son, right? तो अब क्या हुआ, उसने जैसा बोला था या जो agree किया था उस मुताबिक उसने वो land तो खरीदा नहीं, लेकिन उसने वैसा ही land और उसे ही कुछ land उसने अपने residue, मतलब उसी estate जहाँ agree हुआ था उसके पास ही उसने दूसरा एक land खरीदा था, और उसका अभी क्या है, उसके death के बाद उसका successor कौन होगा ये तय करना था, जो लड़के उसका जो सन है उसके अलावा. अब थ्रू द लॉ ऑफ इक्विटी, राइट, द एप्लीकेशन ऑफ दिस मैक्सिम, द कोर्ट अलाउड द ट्रांसफर टू हिज वाइफ फॉर द अमाउंट एग्रीड, एंड दस इज ऑब्लिगेशन वेयर डीम्ड सेटिस्फाइड
एज वॉज एक्सप्रेस्ड विद इन द जजमेंट। ओके, तो अब ये क्या हो गया, ये पास ऑन हो गया उसके वाइफ के नाम पे, क्योंकि अब कोर्ट ने ऐसा कंसिडर किया कि दिस वॉज इक्वल टू द ऑब्लिगेशन और द प्रोमिस ही हैज एग्रीड अपॉन बिफोर डेथ, राइट, दैट इज द थिंग। अप्लीकेशन, डॉक्ट्राइन ऑफ परफॉर्मेंस एंड सेटिस्फेक्शन। सेटिस्फेक्शन इज द डोनेशन ऑफ अ थिंग विथ इट इज टू बी टेकन इन एक्सटिंग्विशमेंट ऑफ सम प्रायर क्लेम ऑफ डोनी। दिस मैक्सिम इज हेल्पफुल वेयर द प्रिज्यूम्ड इंटेंशन ऑफ द टेस्टेस्टर इज टू बी फाउंड आउट। वेयर द इंटेंशन इज एक्सप्रेस द मैक्सिम हैज नो अप्लीकेशन। इसका एग्जाम्पल दिया है सॉल्डर वर्सेस सॉल्डर, राइट। तो ये जो है उसके इसमें ऐसा था कि हस्बैंड एट द टाइम ऑफ मैरिज, राइट, उन्होंने एक एग्रीमेंट लिख के दिया था, राइटिंग में दिया था कि हम एक इतना 50,000 pounds जो है वो उनके वाइफ के नाम कर देंगे, लेकिन उन्होंने वैसा किया नहीं। उसकी जगह उन्होंने क्या किया कि उन्होंने एक लैंड परचेस कर दिया, बराबर, जिसका वो इस एग्रीमेंट से तो कोई ताल्लुक नहीं था, लेकिन उसके लेवल पे उन्होंने उसके इक्वल अमाउंट पे उन्होंने वो लैंड परचेस किया था। नाउ ही डाइड। अब लॉ ऑफ इक्विटी ये कहता है कि उन्होंने जो अमाउंट फिक्स किया था उसके इक्विवेलेंट में ये लैंड है, तो ये लैंड इज कंट अंडर द ऑब्लिगेशन, राइट। इस लैंड जो एक्ट है, लैंड वाला परचेस वाला एक्ट है, उसे उन्होंने उसके ऑब्लिगेशन के साथ कंपेयर करके उसका इक्विवेलेंट बना दिया, एंड दिस वे द लैंड पासिस ऑन टू इन हिज वाइफ्स नेम। ओके, आई होप यू आर गेटिंग, समझ पड़ रहा है ना सर सब लोग को। ओके, चलो, डॉक्ट्राइन ऑफ एडम्पशन। एडम्पशन इज अ ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी विच ऑपरेट्स एज अ कंप्लीट और प्रोटॉन टू सब्स्टिट्यूशन फॉर अ गिफ्ट प्रीवियसली मेड बाय द विल ऑफ द डोनर, राइट। एक एग्जांपल ले लीजिए, ए ने बी को कुछ गिफ्ट देने का फिक्स किया, बराबर, लेकिन उसने गिफ्ट दिया नहीं, फिर कुछ सालों के बाद उन्होंने उसे कुछ अमाउंट डोनेट किया। नाउ दिस इज हाउ, राइट, अभी उन्होंने ये डोनेट किया है, तो ये जो डोनेशन जो है दैट विल बी टेकन एज द गिफ्ट जो दिया गया है ना उस मुताबिक हो जाएगा, राइट, बिकॉज उन्होंने ऑलरेडी उन्होंने एग्री किया था कि उसे गिफ्ट देंगे। नेक्स्ट, प्रिजम्पशन ऑफ एडवांसमेंट। व्हेन अ परचेस ऑफ ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी विदाउट कंसिडरेशन इज मेड बाय अ फादर और अ सन इन लोको पेरेंटिस टू और इन द नेम ऑफ अ चाइल्ड अ प्रिजम्पशन अराइजेस एंड द प्रिजम्पशन इज दैट इट वॉज द बेनिफिट ऑफ द चाइल्ड। Such presumption is known as advancement. The doctrine applies to the cases of parent and child, husband and wife, of mother and child, and even to the illegitimate child, but not a man and his mistress. Right? Man and mistress में नहीं आएगा, मतलब कि servant के बीच में नहीं आएगा। ये तो हम सब जानते हैं कि कोई भी पापा जो है, जो भी पिताजी जो है, अगर वो खरीदते हैं तो उनके बच्चों के लिए खरीदते हैं, उनकी वाइफ के लिए होगा, कोई भी पेरेंट्स खरीदते हैं अपने सन एंड डॉटर के लिए होता है। तो दिस इज वॉट प्रिजम्पशन ऑफ, प्रिज्यूम करते हैं ऑफ एडवांसमेंट। द लास्ट वन इज रिलीफ अगेंस्ट डिफेक्टिव एग्जीक्यूशन ऑफ पावर ऑफ अपॉइंटमेंट, राइट। डिफेक्टिव एग्जीक्यूशन, कोई चीज एग्जीक्यूट करने में डिफेक्टिव रह गया, डिफेक्ट रह गया, तो वो इक्विटेबल कोर्ट क्या करता है, इक्विटी कोर्ट क्या करता है। अ पावर इज एन अथॉरिटी वेस्टेड इन अ पर्सन और डिस्पोसेस ऑफ अ प्रॉपर्टी नॉट हिज ओन। A power may be legal or equitable, but after 1925, all power of appointment are necessarily equitable, right? So these are the relief against defective execution of power of appointment. इसमें कोई भी example ले लीजिए, it is the duty of each person to repay his debt, बराबर, उसका जो debt है वो clear करके जाए, that it is the duty of each husband to maintain his wife and children. ये सब इसके फोर्थ नंबर के पॉइंट पे डॉक्ट्राइन के अंडर में आएगा। ओके, लिमिटेशन। हमने जो अभी डॉक्ट्राइन ऑफ एडवांसमेंट देखा था, ये इंडिया में अप्लाई नहीं होता है, दिस इज द ओनली लिमिटेशन। रिकॉग्निशन इन इंडिया, इन सेक्शन 177, 178 एंड 179 ये सेक्शन अप्लाई होता है इंडिया में, ये मैक्सिम अप्लाई होता है। अब अगर सेक्शन 177 अगर देखे तो एक एग्जांपल ले लेते हैं, डेप्टर डी एस अ डेप्ट ऑफ रुपीज 5 lakh टू द क्रेडिटर सी, डी बाय विल गिव्स हिम सम लैंड बट
In the will, nothing is written than the land is for satisfaction of his debt. ध्यान से सुना आपने, right? डी सी को 5 लाख रुपए देने थे, लेकिन डी ने फिर उसके बाद वो 5 लाख तो नहीं दिए, लेकिन डी ने कुछ विल लिखा जिसमें एक पर्सन एक अमाउंट उसका जाता है, लेकिन उसमें कहीं मेंशन नहीं किया कि उनको जो बाकी है वो भी इसमें ले जाए, इसके इक्वल में या इसमें से बात बाकी कर दें। तो अब क्या हो गया, सी ने लॉ ऑफ कोर्ट ऑफ इक्विटी अप्रोच किया। अब देखिए, उनको जो अमाउंट मिलना था वो भी मिलेगा, प्लस ये जो विल के थ्रू अमाउंट मिला वो भी मिलेगा। दिस इज वॉट 177 सेज। अनलेस एंड अंटिल वो विल में अगर क्लियरली मेंशन किया होता कि ये 5 लाख इसमें से ही लेना है, बराबर, तो क्लियर हो जाता। लेकिन अगर उन्होंने वो नहीं किया तो उनको जो अमाउंट मिलना था वो भी अलग उनसे रिकवरी होगा, प्लस ये विल के जो पैसे हैं वैसे। तो ये 177, 178 एंड 179 इस टाइप के सेक्शन है, राइट? इट इज अंडर द इंडियन सक्सेशन एक्ट। सेक्शन 92, वेयर अ पर्सन कॉन्ट्रैक्ट्स टू बाय प्रॉपर्टी टू बी हेल्ड ऑन ट्रस्ट फॉर सर्टेन बेनिफिशियरीज एंड बाइज द प्रॉपर्टी अकॉर्डिंगली, ही मस्ट होल्ड द प्रॉपर्टी। देखो, उस प्रॉपर्टी अगर किसी और के लिए अगर वो खरीदते हैं तो प्रॉपर्टी वो संभाल के रखना है, उसको होल्ड करके रखना है फॉर द बेनिफिट टू द एक्सटेंड नेसेसरी टू गिव इफेक्ट टू द कॉन्ट्रैक्ट। दिस इज वॉट सेक्शन 92 सेज। सो फ्रेंड्स, आई होप यू गॉट दिस, राइट? मैंने काफी एग्जाम्पल्स इसमें दिए हैं, तो फिर से अगर आपको सुनेंगे, 2-3 बार सुनेंगे तो आपका क्लियर हो जाएगा। ये मैक्सिम अगर समझ गए हैं तो इसमें दो ही सेक्शन, दो 177, 78, 79 और सेक्शन 92 ही है, राइट? इजी टू अंडरस्टैंड, इजी टू रिमेंबर ऑल्सो, तो और एग्जाम्पल वाइज इजी है रिमेंबर करना। सो लेट्स होप, राइट, यू विल डू बेटर। इसके बाद हमारा एक और मैक्सिम रहेगा। आई होप आपने बाकी सारे मैक्सिम भी देखे होंगे, प्लेलिस्ट में वो लिंक दिया हुआ, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, यू कैन वॉच अदर मैक्सिम्स ऑल्सो। ओके, प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अवर चैनल, और शेयर इतना करो कि सबको ये पहुँचे, सो दैट सबको ये बेनिफिट रहे, राइट? चलो, बाय बाय टिल द नेक्स्ट मैक्सिम। थैंक यू फॉर वॉचिंग।